हाँ, जैसे यहाँ कारना चौदह आर्मी जो है हम बहुत सम्मान करते हैं आर्मी का। 1960-62 के युद्ध में हमारे वो सीमांत के लोगों ने नरकी संघ ने गोला बारूद बोक के सीमा पर पहुंचाया। आज जो है धारचूला में ब्रिगेड आ रही है और हमारे यहाँ ये जो आज की कंपनी है वो जाएगी कर्नल। तो ये लोग जो है पटवारी तहसीलदार जो है हमारे नाप भूमियों को भी नाप रहे हैं, क्योंकि हम भूमिहीन किसान हैं, हमारे पास थोड़ी सी जमीन है, उसको भी नाप के अधिग्रहण की कोशिश कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि जब तक गाँव वासियों की सहमति नहीं होगी तब तक कोई भी भूमि अधिग्रहण न करे और प्रशासन हमको सूचना दे कि ये जो है पटवारी या तहसीलदार को बेच रहा हूँ। जब तक ये चीज़ें नहीं होगा हम संतुष्ट नहीं होंगे। फिलहाल हम जो है साधारण तरीके से इसका विरोध कर रहे हैं। यदि वक्त आएगा तो विरोध तरीके से करना पड़ेगा। और इसमें एक मुद्दा और है, यदि हमारे पास जमीन ही नहीं है, हम उस सीमांत में रह के क्या करेंगे? हम लोगों को तो प्लान करना पड़ेगा ना। और भारत सरकार कह रही है, प्रदेश सरकार कह रही है, सरकारें कह रही है कि प्लान रुकना चाहिए। तो कैसे पॉसिबल है? अब हमारे सारे ज़मीनों को अधिग्रहण कर रहे हैं, सारे ज़मीनों में आर्मी को बसाना चाह रहे हैं और हम लोग जो है वहाँ खाली बैठे रहेंगे? हम भी तो प्लान करेंगे। इसलिए जो है हम प्लान नहीं चाहते हैं और हमारी जो थोड़ी बहुत भूमि है आर्मी को अधिग्रहण न करे, बिना जमीनों को वो लोग कर लें। हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आर्मी को भी रहना चाहिए। देश की सुरक्षा के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। ब्लॉक सभागार मुंशियारी में राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के तहत पंचायत प्रतिनिधियों का प्रशिक्षण हुआ शुरू। राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के तहत पंचायती राज निदेशालय द्वारा आयोजित 2 न्याय पंचायत सेविला और दरकोट का 3 दिवसीय प्रशिक्षण का आज विकासखंड सभागार मुंशियारी में प्रधानों के समूह के द्वारा दीप प्रज्वलित कर उद्घाटन किया गया। प्रशिक्षण में ग्राम प्रधान, उप प्रधान, ग्राम पंचायत सदस्यों के साथ न्याय पंचायत स्तरीय रेखीय विभाग के कार्मिकों को 9 थीमों के आधार पर ग्राम पंचायत विकास योजना बनाए जाने का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। विकासखंड मुंशियारी की न्याय पंचायत दरकोट तथा सेविला के निर्वाचित पंचायत प्रतिनिधियों तथा रेखीय विभाग के कार्मिकों के प्रशिक्षण के प्रथम दिवस हम होंगे कामयाब जनगीत के साथ प्रशिक्षण चलाया गया। प्रशिक्षण में सतत विकास के 9 लक्ष्यों पर आधारित विकास योजनाएं बनाने पर जोर दिया गया। सामाजिक संस्था सोसाइटी फॉर एक्शन इन हिमालय पिथौरागढ़ के प्रशिक्षक कला नगन्याल, रेखा धामी, केदार बिष्ट, खुशहाल सिंह जेठा, संतोषी, यशवंत सिंह ब्रिजवाल, जानकी चिराल, सोनिया ब्रिजवाल के द्वारा प्रथम दिवस गरीबी मुक्त और उन्नत आजीविका गांव, स्वस्थ गांव, बाल हितैषी गांव, जल पर्याप्त गांव 4 थीमों पर प्रशिक्षण दिया गया। चीन सीमा से सटे दारमा ब्यास वैली के उच्च हिमालय क्षेत्रों में पर्यटक व स्थानीय लोगों ने मनाया नए साल का जश्न। चीन सीमा से सटे दारमा घाटी के 10,000 फुट पे बसे ग्राम दांतू और ग्राम दुक्तू में प्रसिद्ध पंचाचूली ग्लेशियर के पास पर्यटकों ने नए साल का जश्न केक काटकर धूमधाम से मनाया। इन दिनों उच्च हिमालयी क्षेत्रों में न्यूनतम तापमान -8 से 10 डिग्री तक पहुंच रहा है। उधर ब्यास घाटी में गुंजी की सरपंच लक्ष्मी गुंजाल ने ग्रामीणों के साथ सोमवार को 15,000 फुट की ऊंचाई पर स्थित नाबीडांग के ओम पर्वत पर महादेव की पूजा अर्चना करते हुए देश के साथ ही पूरे क्षेत्र की सुख शांति और समृद्धि की कामना की। खलियाटोप में नया साल मनाने आए लखनऊ निवासी पर्यटक की मुंशियारी में हुई मौत। नया साल मनाने अपने दोस्तों के साथ मुंशियारी आए उत्कर्ष सिंह पुत्र YP सिंह 26 वर्ष लखनऊ राजाजी पुरम निवासी रविवार शाम लगभग 5:30 बजे खलियाटोप पहुंचे, जहां पर अचानक सीने में दर्द और उल्टी होने पर शाम ही लगभग 7:30 बजे उनके साथी उन्हें सीधे CHC मुंशियारी ले आए।
सोमवार सुबह उत्कर्ष की मौत हो गई। डॉक्टरों ने बताया कि हाई एल्टीट्यूड प्रॉब्लम के कारण सांस लेने में उन्हें परेशानी थी। खलियाटोप में पिछले साल हाई एल्टीट्यूड सिकनेस से देवेंद्र नेगी की भी मौत हुई थी। अब तक लगभग 5 लोगों की खलियाटोप में मौत हो चुकी है। रविवार को खलियाटोप में -2 डिग्री तापमान दर्ज किया गया था।